जानिए एक छोटा पांडा पिंगो की दुख भरी कहानी। एक दिन पिंगो मजे मस्ती में जंगल के एक अजीब हिस्से में चला गया और अपनी माँ से बिछड़ गया। डर से उसकी आंखें भर आईं। शाम होने लगी, ठंड बढ़ने लगी और पिंगो धीरे धीरे कांपने लगा। तभी दूर से उसकी माँ की पुकार आई। वो दौड़ कर आई और पिंगो को गले लगा लिया। पिंगो की मुस्कान वापस आ गई। उस दिन उसने सीखा, दुनिया कितनी भी बड़ी क्यों न हो, माँ का प्यार हमेशा हमें ढूंढ ही लेता है।